मैं आपको साउंड इफेक्ट की एक ऐसी पैक दूंगा जो आपका वीडियो को प्रो लेवल कर देगा। उसके लिए मुझे फॉलो कर लो। बहुत तेज हो रहा है। अब आपको साउंड इफेक्ट के लिए किसी को फॉलो करना नहीं होगा, क्योंकि मैं बताने जा रहा हूँ कैसी ट्रिक। उसके लिए मुझे फॉलो कर लो। आप सभी के पास कैपकट ऐप जरूर होगा, उसे ओपन कर लो। उसके बाद वीडियो ले लेना है। उसके बाद ऑडियो पर क्लिक करके इफेक्ट पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको सब साउंड इफेक्ट मिल जाएगा।